अमरीका की उनचास रियासतों में कोरोना वायरस के केसेस तेजी से बढ़ रहे हैं इनमें से तिरासी वायरस की डेल्टा किस्म के हैं ऑनलाइन शाया होने वाले एक मतलब के मुताबिक डेल्टा वेरिएंट इसलिए इंतहा मौलिक है क्योंकि ये निज़ाम में तनफज्ज़ में हज़ार गुना ज्यादा वायरस की कापियाँ पैदा करता है दे चाहे ये दस गुना ज्यादा फैलने वाला हजार गुना या दस हजार गुना ज्यादा लगने वाला हो ये मंत के लिहाज से तो दिलचस्प बात है लेकिन इससे तरजीह नहीं बदलती और कई तालीम इदारों और, और महकमों की मामन से कोरोना की वबा के रुझान की पेशन गोई पर मुश्तम मॉडल्स तैयार करता है जबकि एक प्रोजेक्शन के मुताबिक अमरीका में गर्मियों से खजा के मौसम तक डेल्टा वेरियंट के मुतवा तेजी से बढ़ेंगे और इसकी बुलंद तरीन सतह या पीक पर रोजाना तीन गुना ज्यादा अमवात बाकी होंगी बीमारियों की रोकथाम के अमरीकी इदारे सी डी सी के मुताबिक उनचास चार फीसद अमरीकी पूरी तरह वैक्सीनेट हो चुके हैं vaccinated... और उन लोगों के मुकाबले में जो वैक्सीनेटेड नहीं बड़े इदारे जैसा कि वफाकी हुकूमत के तहत बड़ी यूनिवर्सिटीज रियासत न्यूयॉर्क रियासत कैलिफोर्निया और बहुत से शहरों की बड़ी कंपनियां मुतालबा कर रही हैं कि उनके मुलाजमिन या तो वैक्सीन लगवाएं या मास्क पहने और बाकायदगी से टेस्ट लिया जाए लिहाजा हमें इसे यकीनी बनाने के लिए बहुत जारहाना हमत अमली अपनाना होगी कि पूरे मुल्क में फिर से इन्फेक्शन की शरह में इजाफा ना हो अमरीका में वफाकी सरकारी इदारों के सरबराह तो अपने यहाँ काम करने वालों के लिए वैक्सीन लाजमी करार दे सकते हैं लेकिन अमरीकी आयन के मुताबिक रियासतें खुद मुख्तार हैं और हुकूमत या सदर उन पर वैक्सीन की पाबंदी लागू नहीं कर सकते इसी माह के अवायल में जारी की गई सीडीसी की हिदायत के मुताबिक ऐसे बच्चे जिन्हें वैक्सीन लग चुकी है उनके लिए स्कूल में मास्क पहनना जरूरी नहीं था लेकिन जुलाई के वर्ष में अमेरिकन पीडियाट्रिक एसोसिएशन ने स्कूल्स में तमाम तलबा के लिए मास्क पहनने और अहल बच्चों को वैक्सीन लगवाने की गाइडलाइंस जारी की जिसकी बिना पर अब सी ने स्कूल में सब लिए मास्क पहनने की हिदयात जारी कर दी है लेकिन अमेरिका में हर स्कूल डिस्ट्रिक्ट का स्कूल बोर्ड अपने फैसले करने के लिए आज़ाद है और जहां वाशिंगटन डीसी ने अपने स्कूल्स में सबके लिए मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया है रियासत पेंसिल्वेनिया के इलाके मॉरिसविल के स्कूल के, के सुप्रीटेंडेंट अभी अपने मकामी हेल्थ डिपार्टमेंट और वाले के साथ मिलकर इस पर गौर कर रहे हैं जून में जब हमारा स्कूल बंद हुआ तो हमारे यहाँ मास्क पहनना लाजमी नहीं था लेकिन अब जो नई तब्दीली आई है उसने बहुत से सवाल खड़े कर दिए हैं कि क्यों और इस वक्त क्यों तो इस वक्त वालदान कुछ परेशान हो रहे हैं लिहाजा हम अपनी बोर्ड मीटिंग में इन सब चीज़ों पर गौर करेंगे और बहुत एहतियात से इनका मुजन करेंगे की आया हम तलबा को मास्क पहनाएंगे या नहीं इस वक्त माहरीन मोडर्ना फाइजर और जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन को डेल्टा के खिलाफ मौसर करार दे रहे हैं पीटर पिट्स कहते हैं अमरीका में बूस्टर शॉट्स वैक्सीन का एक साल गुजरने पर दिए जाएंगे जबकि बारह साल से कम उम्र बच्चों के लिए वैक्सीन की हंगामी मंजूरी का मरहला अक्टूबर तक मुतव है